नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे स्टडी अपडेट्स के फ्री एजुकेशन यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर दिया तो सब्सक्राइब कर दीजिए स्टडी अपडेट्स के यूट्यूब चैनल को और प्रेस कर दीजिए इस बेल आइकन को, ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिल सके। तो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। दोस्तों, आज की वीडियो में देखेंगे हम सेक्शन वाइज मार्क्स फॉर रेलवे ग्रुप डी एग्जाम्स CBT लेवल 1। तो दोस्तों नोटिस पढ़ लेते हैं। नोटिस ऑन सेक्शन वाइज मार्क्स फॉर CBT एग्जाम्स। तो दोस्तों आपके पास 90 मिनट्स का टाइम मिलेगा। दोस्तों आपको 90 मिनट्स फॉर 100 क्वेश्चंस। तो दोस्तों आपके पास 4 सब्जेक्ट रहेंगे। मैथमेटिक्स, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, देन जनरल साइंस, देन जनरल अवेयरनेस एंड करंट अफेयर। दोस्तों करंट अफेयर्स, तो दोस्तों आपको मैथ्स के क्वेश्चन मिलेंगे 25 क्वेश्चंस, देन रीजनिंग के मिलेंगे 30 क्वेश्चंस, देन मिलेंगे आपको दोस्तों जनरल साइंस 25 क्वेश्चंस एंड करंट अफेयर्स 20 क्वेश्चन। तो दोस्तों आपके 90 मिनट्स में दोस्तों आपको 100 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। RRB ग्रुप डी का लेवल 1 एग्जाम्स, 90 मिनट्स फॉर 100 क्वेश्चन। तो दोस्तों ये थे आपके एग्जाम पैटर्न्स फॉर CBT। और दोस्तों आपकी जो एग्जाम्स होंगे जो 17 सितंबर 2018 से स्टार्ट होंगे, दिस मंथ 17 सितंबर 2018। तो दोस्तों यहाँ पे नोटिस दिखा है, नोटिस ऑन कंप्यूटर CBT लेवल 1 एग्जाम्स। तो दोस्तों कंप्यूटर बेस्ड CBT फॉर रिक्रूटमेंट फॉर लेवल 1 पोस्ट इज लाइकली टू बी हेल्ड स्टार्ट्स फ्रॉम 17 सितंबर 2018 एंड देन दोस्तों एग्ज़ाम सिटी डेट एंड आपका जो शेड्यूल होगा दोस्तों 10 दिन के बाद आपको एडमिट कार्ड से मिल जाएगा। तो दोस्तों बेस्ट ऑफ लक फॉर योर ऑल एग्जाम्स फॉर CBT टायर 1। एंड दोस्तों आप हमारे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, और हम डेली मॉक टेस्ट लाने वाले, तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। तो ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। थैंक्स फॉर दिस वीडियो। ओके, बाय बाय।